नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर से आपके अपने यूट्यूब चैनल कंपटीशन प्रिपरेशन पे। दोस्तों, जैसा कि 4 जुलाई के दूसरे शिफ्ट का एग्ज़ाम हो चुका है, तो मैंने आपको जीएस के क्वेश्चन, इंग्लिश और रीजनिंग के जितने क्वेश्चन थे सब करवा दिए हैं। अगर आपने नहीं देखा तो आप जाके देख सकते हैं। और हमने लगभग सारे क्वेश्चन डिस्कस कर लिए थे अंग्रेजी के और जीएस के। मतलब लोग बता रहे हैं कि जीएस जो है वो थोड़ा टफ आ रहा है, मैथ्स लेंदी आ रहा है, मॉडरेट आ रहा है, इजी नहीं आ रहा है। मैथ्स में कुछ क्वेश्चंस डाले जा रहे हैं, पहले शिफ्ट में भी ऐसे आया। सेकंड शिफ्ट थोड़ा आसान लग रही है मुझे कि पहले शिफ्ट की अपेक्षा। ठीक है, तो आपकी परीक्षा में ये सारे क्वेश्चंस जो आपको दिख रहे हैं ये सारे पूछे गए हैं। तो चलिए देखते हैं कि कौन कौन से क्वेश्चन आज आपकी परीक्षा में आए। ठीक है, पहला क्वेश्चन आपको दिख रहा होगा, ये सेम पैटर्न का क्वेश्चन पहली शिफ्ट में आया था। मैंने कहा भी था कि दूसरी शिफ्ट में ऐसा क्वेश्चन आ सकता है और आ भी गया। ठीक है, तो चलिए देखते हैं कि क्या क्या क्वेश्चन आए। ठीक है, तो कहा गया कि tan A = cot B। तो आपको निकालना है x बराबर tan, इसको A एज्यूम करिए x को, और 65 + x को B एज्यूम करिए। तो tan A = cot B, तो आपको निकालना है x। अब देखिए एक चीज़ बताइए कि tan A बराबर cot B कब होता है। tan A बराबर cot B कब होता है? जब A + B बराबर 90 अंश। A + B बराबर 90 अंश। अब A कितना है x, B कितना है 65 + x बराबर 90। यहाँ से हो गया 2x + 65 बराबर 90। तो यहाँ से x बराबर हो गया, ये आपका हो गया 12.5। x बराबर हो गया 12.5। क्यों? देखिए tan A बराबर cot B होता है कब? जब A और B का योग 90 अंश हो। ठीक है, क्यों ऐसा होता है मैं बता दे रहा हूँ कि tan A बराबर, अगर A + B बराबर 90 अंश है, π/2 है, तो A को इधर भेज दीजिए, B को इधर भेज दीजिए, तो यहाँ से A बराबर हो जाएगा tan A बराबर हो जाएगा π/2 - B। और आपको पता है tan 90 - थीटा होता है cot थीटा, ये हो जाएगा cot B। तो इस तरह से हो जाता है। आते हैं अगले प्रश्न पे, बहुत आसान प्रश्न था वो। कहा गया किसी समचतुर्भुज जिसकी भुजा 8 सेंटीमीटर की है का एक विकर्ण 10 सेंटीमीटर का है, तो क्षेत्रफल ज्ञात करो। ठीक है, आपको दिया गया है समचतुर्भुज। अब देखिए समचतुर्भुज के विकर्ण और भुजा में संबंध क्या होता है मैं बता दूं कि अगर पहला विकर्ण D1 है तो D1 का स्क्वायर, और दूसरा विकर्ण D2 है तो D1 इसका स्क्वायर प्लस D2 का स्क्वायर बराबर होता है 4 टाइम्स ऑफ A²। ठीक है, अब भुजा कितनी दी गई है 8, यानी कि 4 × 8 का स्क्वायर मतलब 64। और ये बराबर कितना दिया गया है 10 का स्क्वायर प्लस D1 का स्क्वायर। ठीक है, अब 4 × 64 ये हो गया 256। ठीक है, 256 ये हो गया D1² बराबर। ठीक है, D1² बराबर हो गया 256 - 100 यानी कि 156। ठीक है, अब यहाँ से आपका आ गया, हाँ ठीक है, अब यहाँ से आपका आ गया क्या आया, D1 बराबर √156। D1 बराबर क्या आ गया √156। ठीक है, D1 बराबर, अब आपको पता है कि एरिया बराबर क्या होता है हाफ D1 D2, यानी कि हाफ × 10 × √156, यानी कि 5 √156, 5 √156। ठीक है, 5 √156। ठीक है, अगर 4 कामन ले लें तो ये आपका हो जाएगा 4, मतलब रूट से बाहर निकाल लें तो ये हो जाएगा 10 √4 से भाग कर देंगे तो 4 × 3 = 12 39, 10 √39 स्क्वायर सेंटीमीटर। तो आपकी एरिया क्या आ गई 10 √39 सेंटीमीटर स्क्वायर। ठीक है, देखिए एक फार्मूला मैं आपको और बता दे रहा हूँ कि इनकी भुजाओं का मतलब भुजाओं में और उसमें D1² प्लस विकर्णों में संबंध क्या होता है, D1² प्लस D2² बराबर होता है 4 टाइम्स ऑफ A²। और क्षेत्रफल क्या होता है रोम्बस का हाफ D1 D2। ठीक है, तो ये चीज़ आप याद रखेंगे। ठीक है, आते हैं अगले प्रश्न पे। अगला प्रश्न आपको दिया गया कि A, B और C किसी कार्य को 10 दिन 20 दिन और 30 दिन में करते हैं। ठीक है, 10 दिन 20 दिन और 30 दिन में करते हैं। आपसे कहा गया तीनों मिलकर कितने दिन में करेंगे। ध्यान से लगाएंगे, आराम से, बहुत आसान क्वेश्चन है। A, B, C 10 20 30। ठीक है, तीनों का एलसीएम आपका हो गया 60। A अगर 10 दिन में 60 काम करता है तो एक दिन में 6 काम करता होगा। B 20 दिन में 60 करता है, एक दिन में 3, और C 30 दिन में 60 करता है, एक दिन में 2। अच्छा, अब अगर बात की ये कितना है, क्या है 60 टोटल वर्क। अब अगर बात करें तीनों मिलके एक दिन में कितना करते हैं तो आप कहेंगे जी 6 + 3 + 2 यानी कि 11। एक दिन में काम हो रहा है 11, टोटल करना है 60, तो डेज कितने लगेंगे टोटल वर्क अपॉन
एक दिन में किया गया कार्य यानी कि 60/11 यानी कि 5 सही 5/11 दिन। ठीक है, आते हैं अगले प्रश्न पे। ध्यान देंगे, आपको दिया गया है x² + y² बराबर 88, xy = 10, तो आपको निकालना है x³ + y³। सबसे पहले देखेंगे x³ + y³ का फार्मूला क्या होता है। आप कहेंगे जी x + y, x² + y² - xy। ठीक है, ये फार्मूला होता है। आपको x² + y² की भी वैल्यू पता है, यहाँ से xy की भी वैल्यू पता है, लेकिन x + y नहीं पता है। आप क्या काम करिए, x + y को मानिए x + y को मानिए c, दोनों पक्षों का स्क्वायर कर दीजिए तो आपका हो जाएगा x² + y² + 2xy बराबर c²। सबकी वैल्यू रख दीजिए, x² + y², ये हो गया 88 और ये 2 × 10 यानी कि 20 बराबर हो गया c²। यहाँ से c² बराबर हो गया 108, या हम c कह सकते हैं 6√3 हो गया। अब सबकी वैल्यू पता चल गई, आप पुट कर दीजिए तो ये हो गया 6√3, 88 - 10 यानी कि 78, तो 6 × 78√3 यानी कि 6 × 8 = 48, 6 × 7 = 42, 4 × 46√3। आपका आंसर क्या आ गया, 468√3। ठीक है, आते हैं अगले प्रश्न पे। अगला प्रश्न आपको क्या दिया गया है, x⁴ + 1/x⁴ बराबर 2207 है, तो x + 1/x क्या होगा। देखिए, अगर x⁴ + 1/x⁴ बराबर m है तो x² + 1/x² क्या होता है, अंडर रूट में m + 2 यानी कि 2207 + 2 यानी कि आपका हो गया अंडर रूट में 2209। 2209 का वर्गमूल कितना होता है, 47। ठीक है, अब अगर यहाँ से x सिमिलरली x + 1/x बराबर क्या हो जाएगा, अगर x² + 1/x² बराबर k है तो x + 1/x बराबर क्या होता है, अंडर रूट में k + 2 यानी कि अंडर रूट 47 + 2 यानी कि अंडर रूट में 49 यानी कि वैल्यू हो गई आपकी 7। ठीक है, आते हैं अगले प्रश्न पे। अगला प्रश्न देखिए, कहा गया है 3 शर्ट 600 रुपये में खरीदी गई, पहली को 10% हानि पर बेचा गया, लेकिन कुल सौदे में 20% का लाभ हुआ, तो बाकी दोनों पर कितने प्रतिशत का लाभ लिया गया। ठीक है, देखिए तीनों शर्ट 600 रुपये में खरीदी गई, मतलब तीनों समान होंगी, 200 200 200। ठीक है, कहा गया यानी कि टोटल 600। कहा गया पहली शर्ट को 10% लॉस पे बेचा गया, 10% लॉस यानी कि 20 रुपये घाटा हो चुका है। आपको टोटल फ़ायदा कितना चाहिए, 20% का, यानी 600 पे 20%, यानी कि आपको 600 का 20% कितना होता है, 120, यानी कि आपको टोटल तीनों को बेचना कितने में, 720 में। पहली शर्ट कितने में बिकी, 200 रुपये खरीदी गई थी, 20 रुपये घाटा हुआ, यानी 180 में बिकी, 180 में पहली बिकी, आपको बेचना है कुल 720 में, तो इन दोनों को कितने में बेचना पड़ेगा, इस हिसाब से आप कहेंगे जी 540 रुपये में। 540 में बिकेगा तभी तो, अरे देखिए 180 ये और प्लस 540 बराबर 720। अब 540 में किसको बेचा गया, जिसको 400 पे खरीदा गया, तो बाकी दोनों पे कितने प्रतिशत का लाभ हुआ, 400 में खरीद के 540 यानी 140 रुपये का लाभ हुआ, किस पे, 400 पे। तो प्रतिशत लाभ बराबर हो जाएगा 140/400 × 100, 00 से 00 कट गया, 140/4 यानी कि 35%। आपने कितना लाभ लिया, 35%। आते हैं अगले प्रश्न पे। अगला प्रश्न हमारा क्या है, अगला प्रश्न हमारा है त्रिभुज ABC में B और C के समद्विभाजक। तो हम पहले त्रिभुज ABC में ड्रा कर ले रहे हैं, A हो गया, B हो गया और C हो गया। कहा गया B और C के समद्विभाजक क्रमशः O पे काटते हैं, माने कि ये और ये, अगर ये कोण बराबर इसके है और ये कोण बराबर इसके है, ये O पे काटते हैं। ठीक है, कहा गया B, ये 150 कर लीजिए, तो ये आपका BOC बराबर दिया गया है 150 अंश। ठीक है, BOC बराबर दिया गया है 150 अंश, तो आपको A निकालना है। मैं आपको बता देना चाहता हूँ कि जो अगर समद्विभाजक कहीं पे O पे काट रहे हैं तो कोण BOC बराबर होता है 90 प्लस अपोजिट एंगल यानी कि कोण A/2। ठीक है, ये होता है। अब देखिए, अभी मैं बताऊंगा कि ये क्यों होता है, लेकिन पहले देख लीजिए। BOC बराबर आपको दिया गया है 150 डिग्री, ये हो गया 90 प्लस कोण A/2 यानी कि आपका कोण A/2 बराबर हो गया 60 डिग्री, यानी कि आपका A बराबर हो गया 120 अंश। ठीक है, तो ये आपको निकालना था, आपने निकाल लिया। अब देखिए मैं बताता हूँ क्यों होता है। ड्रा करिए ट्रायंगल ABC, बाइसेक्टर ड्रा करिए, ये हो गया, ये हो गया, कट करवा दीजिए O पे,
ओ पे कट कर दिया, ये कोण बराबर इसके है और ये कोण बराबर इसके है, ठीक है। और ये कितना हो गया b/2, एक कोण हो जाएगा ये c/2, ठीक है। अब अगर हम बात करें कि कोण, आपको पता होगा कोण ए प्लस कोण बी प्लस कोण सी बराबर कितना होता है 180 अंश। यहाँ से आप करिए कि कोण ए बराबर हो जाएगा 180 माइनस बी प्लस सी, ब्रैकेट को ही इधर भेज दीजिए, इधर ब्रैकेट ले लीजिए, दोनों पक्षों में 2 से भाग, तो कोण a/2 बराबर हो जाएगा 90 माइनस बी प्लस c/2, ठीक है। अब देखिए अब अगर ट्राइंगल BOC में बात करें, BOC में, तो BOC बराबर, कोण BOC बराबर कितना हो जाएगा, आप कहेंगे जी 180 टोटल होते हैं, लेकिन इसमें से b/2 और c/2 घटा दीजिए, माने कि b प्लस c/2 घटा दीजिए। और आपको पता है कि यहाँ से b प्लस c/2 की वैल्यू कितनी हो जाएगी, b प्लस c/2 की वैल्यू ये हो जाएगी 90 माइनस कोण a/2, तो ये आपका हो गया 180 अंश माइनस 90 माइनस कोण a/2, माइनस 180 माइनस 90, तो आपका हो गया 90, आपका हो गया 90, और माइनस माइनस कोण, माइनस इंटू माइनस a/2 मतलब प्लस कोण a/2, तो आपका क्या आ गया BOC बराबर क्या आ गया, BOC क्या आ गया, कोण BOC या इन सेंटर को आई से लिखें, BIC बराबर होता है कोण 90 डिग्री प्लस कोण a/2। जो भुजा यहाँ पे, जो वर्टिक्स यहाँ पे, जो शीर्ष यहाँ पे नहीं दिख रहा है वही यहाँ पे बटे हो जाए, ठीक है। आते हैं अगले प्रश्न पे। ये अगला प्रश्न आपको दिया गया था सिंप्लीफिकेशन का, आपको क्या दिया गया है 5 of 8 माइनस 6 इंटू बिग ब्रैकेट स्मॉल ब्रैकेट में 7 माइनस 3 माइनस 4 बिग ब्रैकेट क्लोज। सबसे पहले हमें कौन सा सॉल्व करना होता है ऑफ, तो 5 8 40, पहले ब्रैकेट सॉल्व करेंगे फिर ऑफ सॉल्व करेंगे। तो ब्रैकेट सॉल्व करिए, 7 माइनस 3 ये हो गया 4 माइनस 4, यानी कि 4 माइनस 4 0 हो गया, तो ये 0 हो गया, तो 40 माइनस 6 इंटू 0 ये कितना हो गया 40 माइनस 0, यानी कि आपका आंसर आ गया 40, ठीक है। आते हैं अगले प्रश्न पे। अगला प्रश्न देखिए, और ये आज के सेशन का लास्ट प्रश्न होगा। ये क्वेश्चन देखिए हर शिफ्ट में पूछा जा रहा है, सेम क्वेश्चन, उसमें घुमा घुमा के आपको दिया गया है x प्लस वाई प्लस जेड, आपको दिया है एक्स वाई प्लस वाई जेड प्लस जेड एक्स, आपसे पूछा गया एक्स क्यूब प्लस वाई क्यूब प्लस जेड क्यूब माइनस 3x वाई जेड। होता क्या है ये होता है x प्लस वाई प्लस जेड ब्रैकेट में एक्स स्क्वायर प्लस वाई स्क्वायर प्लस जेड स्क्वायर माइनस एक्स वाई माइनस वाई जेड माइनस जेड है, ठीक है। अब देखिए आपको एक्स वाई जेड की वैल्यू पता है, एक्स वाई वाई जेड जेड एक्स का वैल्यू पता है, लेकिन एक्स स्क्वायर प्लस वाई स्क्वायर प्लस जेड स्क्वायर की वैल्यू नहीं पता है। आपका एक्स प्लस वाई प्लस जेड वाले टर्म का स्क्वायर कर दीजिए, तो ये हो जाएगा एक्स स्क्वायर प्लस वाई स्क्वायर प्लस जेड स्क्वायर, एक्स स्क्वायर प्लस वाई स्क्वायर प्लस जेड स्क्वायर, और प्लस 2 टाइम्स आप एक्स वाई प्लस वाई जेड प्लस जेड एक्स, कॉमन ले लेंगे 2, ये बराबर आपको दिया गया हो जाएगा आपका 9, 3 का स्क्वायर 9। अब x यहाँ से एक्स वाई प्लस वाई जेड प्लस जेड एक्स की वैल्यू रख दीजिए, तो ये हो गया -36, -36 को इधर भेज देंगे तो ये आपका हो जाएगा 45, ये हो गया आपका 45, सॉरी ये आपका हो गया 45 और ये गया कट, क्योंकि इसकी वैल्यू इधर रख के भेज दिया गया। तो यहाँ से आपका x प्लस वाई प्लस जेड बराबर आ जाएगा 5√3, एक्स प्लस वाई प्लस जेड बराबर आ जाएगा 5√3, वैल्यू पुट कर दीजिए तो ये हो गया 5√3, 3√5 सॉरी √45 3√5 होता है, यहाँ पे सही कर लेंगे, नहीं तो अभी आंसर गलत आएगा, 3√5 वैल्यू पुट कर दीजिए तो ये हो गया 3√5, एक्स स्क्वायर प्लस वाई स्क्वायर प्लस जेड स्क्वायर, सॉरी एक्स वाई जेड की वैल्यू पहले पुट करेंगे, एक्स प्लस वाई प्लस जेड की वैल्यू कितनी है 3, एक्स स्क्वायर प्लस वाई स्क्वायर प्लस जेड स्क्वायर हो गया 3√5, और माइनस कॉमन ले लीजिए तो ये हो जाएगा एक्स वाई प्लस वाई जेड प्लस जेड एक्स, और इसकी वैल्यू है आपकी -18, तो माइनस का माइनस में गुणा हो जाएगा, मतलब कि +18, तो आपका आंसर आ गया 54 + 9√5, 54 + 9√5। तो आपने निकाल लिया। देखिए अलजेब्रा के क्वेश्चन आप ज़रूर प्रैक्टिस करके जाएं, इस फार्मूले पे जितने क्वेश्चन बन सकते हैं सारे करके जाएं। अभी मैं शाम को आपको तीसरी शिफ्ट के एनालिसिस में कुछ क्वेश्चंस और करवाऊंगा, ठीक है, ऐसे क्वेश्चन आए ज़रूर होंगे, तो आपका सब कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा। गाइज अगर आपको वीडियो पसंद आई तो आपको क्या करना है, आपको सबको पता होगा, जो पहले जुड़े हैं जो नए हैं उनको क्या करना है, वीडियो को लाइक करना है, अपने दोस्तों के साथ शेयर करना है, और जो लोग नए हैं उनको क्या करना है, सब्सक्राइब करना है,
और सब्सक्राइब करना इंपॉर्टेंट नहीं है, सबसे इंपॉर्टेंट है सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाना। बेल आइकन दबा देंगे तो हमारी जो भी वीडियो आएगी उसकी नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलेगी। बाय बाय, टेक केयर, ऑल द बेस्ट फॉर योर ऑल अपकमिंग एग्जाम्स।